गुड मॉर्निंग गाइस। ये है मेरा बिल्ला जिसका नाम मैंने बगीरा रखा है। और ये तो मेरे दो बच्चों को बुखार है, यारामान को, तो सो रहे हैं। ये कब से डिस्टर्ब इनको किए जा रहा है, तो ये दोनों उड़कर अच्छे से सो गए। वो उठा नहीं पा रहा है कंबल से और पुश पुश कर रहा है दोनों हाथों से। तो मैं इसको डांट रही हूँ, बार बार इसकी माइंड डाइवर्ट करने की कोशिश कर रही हूँ तकिए से, और पर ये तो उनके सर के पास ही बैठ के पुश पुश कर रहा है। बहुत तंग करते हैं, बहुत अच्छा लगता है इन लोगों के साथ। और आप भी ज़रूर पेट लवर बनिए।